एक सांस लो, छोड़ दो। एक सांस लो, छोड़ दो। उसको लूज छोड़। एक सांस लो बड़ी, बड़ी सांस लेंगे। एक बार फिर से। एक बड़ी सांस लेंगे। एक बड़ी सांस लो और एक बार लो। सीधा लेट जाओ। यू कैन सी एंकल लेवल देखेंगे कितना शॉर्ट है, फुट कितना अप एंड डाउन है। ये पैर ज़्यादा वीक है ना? हाँ ये ज़्यादा नहीं लग रहा। हाँ, इसको लूज छोड़ दो। लूज रखेंगे, इसको भी लूज रखेंगे। ढीला। एक बड़ी सांस लेंगे, फिर से एक बार। आप मत करो, आप मत करो। खड़े रहो।